प्रदेश में 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के अवसर पर एक बड़ी मॉक ड्रिल आयोजित की जाएगी और पूरे प्रदेश में 75 जिलों के साथ ब्लैकआउट किया जाएगा। इस ब्लैकआउट मॉक ड्रिल का मकसद है आपात स्थिति सुरक्षा की तैयारियों को परखना और इसी के दौरान अभ्यास में यह आकलन किया जाएगा कि किस दुश्मन देश के संभावित हमले से स्थिति में नागरिक और प्रशासन कितनी तेजी से प्रभावित तरीके से प्रतिक्रिया दे सकते हैं। प्रशासन की ओर से लोगों से अपील की गई है कि इस अभ्यास के दौरान घबराएं नहीं और दिशा निर्देश का पालन करें। साथ ही इस मॉक ड्रिल को राज्य की सुरक्षा और तैयारी का अहम हिस्सा बताया जा रहा है।